सो टुडे आई रिसीव दिस न्यू फ़ोन जो कि मैंने अपने सिस्टर के लिए ऑर्डर कर रखा था और उसे पता नहीं था। सो द केस इज जस्ट लाइक दिस। तो फ़ोन चाहे एक्सपेंसिव हो या ना, अपने न्यू फ़ोन की तो एक्साइटमेंट सबको ही रहती है। सो यहाँ मैंने उसके फ़ोन रिसीव कर लिया था एंड दिस इज हर रिएक्शन आफ्टर गेटिंग हर न्यू फ़ोन। मैंने तो चेक कर ही लिया था पर उसके रिएक्शन देखना बस बाकी था। मेरा प्यार तेरा प्यार, मेरा प्यार तेरा And प्यार। here she is with her new phone.